हेलो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि भूतों वाला साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करेंगे। चलिए आज इस वीडियो में यही जानेंगे। तो पहले अपना प्ले स्टोर खोल लेना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है आपको गोस्ट साउंड। ठीक है, गोस्ट साउंड क्लिक करने के बाद जो दूसरा नंबर पर आ रहा है ऑप्शन गोस्ट साउंड का, इस पर क्लिक करेंगे। मेरे में पहले ही से ही डाउनलोड कर रखे हैं, तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ओपन करते हैं हम। देखिए इसमें सारा कुछ आ गया है। ठीक है, चलिए एक आध आपको सुना कर दिखाते हैं। इसमें सारा ही इफेक्ट है। देखिए आप दूसरा भी सुन सकते हैं। स्पीकर होने की भी आवाज इसमें। इसमें सब कुछ है। ठीक है, आप इसको डाउनलोड नहीं कर पाइएगा क्योंकि ये डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है। आप इसको स्क्रीन रिकॉर्डिंग या किसी से रिकॉर्डिंग कर अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं। ठीक है, और लीजिए आपको और सुना देता हूँ। ठीक है, When we come to see. इसमें भूतों वाला स्टोरी क्रिएट करने में सबसे ज़्यादा बेहतर ऐप है ये, जो कि आप कर सकते हैं। तो ठीक है।